was our yesterday's question. We are starting from the previous day's question. Anybody has this solution of this determinant of A minus K I equals to 0? Not, no reply. What was your matrix? 1322, 1001, 1322 was your matrix, and from this matrix it was asked what will be the equation in terms of K when determinant of A minus KI is 0. Determinant of A minus KI is 0. See that. Now here it was asked to find you the equation. How did you obtain the equation? Now A minus KI. So find first A minus KI matrix. So what is matrix A? 1, 3, 2, 2. Minus K into 1, 0, 0, 1. So what will be your matrix? And then take its determinant, which is equal to 0, and solve it. You will get the equation in terms of K. Anybody has solved it? Abhijit, whether you solve it? Aditya Suryavanshi? A minus KI, I is here. No, no. A minus KI is not 0. A minus determinant of A minus KI is 0. So first find A minus KI. Abhi solve kar rahe. Okay. Next. Ankit, whether you solved it? A minus KI, determinant of A minus KI is 0. Aryan Jadhav, Saikanya. Chandra Shekhar, DM Patil, Ishan Sargar, Kunal Jhende, Kunal Sonone, Prathama. Okay, Sitij, Vedant, Dinesh Takavle, Roshan, Suresh Patil, Srivastava, Suresh, Aushar and Balpandi. Anybody has solved it? You didn't understand. Okay. Others? No, sir. Here, very simple question is this. Find first A minus KI. A minus. What is matrix A? It was given 1, 3, 2, 2. Now, how to find K into I matrix? K, I matrix. Those who are new, try to understand. I means 1001. I come up with 1001. K jab isko multiply karega, K will multiply to each element. K into 1, K. K into 0, 0. K into 0, 0. K into 1, K. A matrix hoga aapka
इस मैट्रिक्स विल बी, नहीं नहीं ऐसा नहीं ऐसा नहीं ऐसा नहीं, ये जो मैट्रिक्स है इट विल बिकम, देखो के ने मल्टीप्लाई करने के बाद आपके एंट्रीज क्या आएंगे, कोई बताएगा पहले एंट्रीज ए माइनस के आए, ए मैट्रिक्स पहले फाइंड करो व्हाट विल बी द एंट्रीज, जब के मल्टीप्लाई करेगा आई मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स 1 0 0 1, तो क्या आएंगे एंट्रीज, व्हाट विल बी द एंट्रीज, के 0 0 के, गुड। अब सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक्स, दोज आर न्यू, ट्राई टू अंडरस्टैंड सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक्स, सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक्स आप समझ लो क्या है, व्हाट इज द सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक्स, देखो सब्ट्रैक्शन कैसे करते हैं, डू यू नो हाउ टू फाइंड द सब्ट्रैक्शन ऑफ द टू मैट्रिसेस, हम कैसे फाइंड करते हैं वो सब्ट्रैक्शन, तो पहली टर्म्स कोई बताएगा मुझे व्हाट विल बी द फर्स्ट नंबर ऑफ दिस सब्ट्रैक्टेड मैट्रिसेस, ये दोनों को सब्ट्रैक्शन करने के बाद पहले रो में पहला एलिमेंट क्या होगा, व्हाट विल बी द फर्स्ट रो ऑफ फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट एलिमेंट 1 - k, वेरी गुड, तो ऐसे ही करना था 1 - k, दूसरा होगा 3 - 0 यानी 3, बहुत सही, तीसरा क्या होगा, तीसरा होगा 2, लास्ट एलिमेंट बताइए, लास्ट एलिमेंट मतलब 4, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट को सब्ट्रैक्ट करना है 2 - k, गुड, यस 2 - k, तो वी ऑब्टेन द मैट्रिक्स ए माइनस के आई, ए माइनस के आई यू ऑब्टेन द मैट्रिक्स 1 - k 3 2 2 - k एंड देन यस इक्वेशन बराबर है, वी हैव टू फाइंड डिटरमिनेंट ऑफ ए माइनस के आई 0, मतलब ये जो मैट्रिक्स आपने ऑब्टेन किया ये किसकी वैल्यू है, ए माइनस के आई की, तो हमारे इधर डिटरमिनेंट किसका होगा 1 - k 3 2 2 - k = 0, अब आपको इसका डिटरमिनेंट लेफ्ट साइड में लिखना है और यही हमारा काम था सिर्फ, तो इसको यहाँ तक लिखो, राइट डाउन आफ्टर दिस, जो लोग कोने ट्राई नहीं किया उनके लिए, दोज़ हू डिडंट ट्राई फॉर देम, और अब बताओ मुझे व्हाट विल बी योर equation in terms of k, वन माइनस के इंटू टू माइनस के आगे, यस ये डिटरमिनेंट आपका 0 है तो ये स्पेस हम लिखेंगे, ये डिटरमिनेंट 1 - k 3 2 2 - k 0, तो कैसे सॉल्व किया है लोगों ने, तो फर्स्ट क्रॉस प्रोडक्ट, you know the determinant 1 - k (2 - k) - 60 0, so what did you obtain, okay so 1 - 2 2, 1 - -k - k, -k (2) - 6, -k - k + k² -60 + k² -60, k² - 3k
minus 4 equals to 0. Whether this is your equation, ये आपका equation है या आपका कुछ अलग है? Hello? k square minus 3k minus 40, good. अब idea भी सीख गए कैसे वो type करना है. Very good, nice. So you obtain this as a, what? A equation in terms of k, a minus k i, determinant of a minus k i equals to 0. So आप क्या k के value find कर सकते हो? Whether you can, नहीं यही आएगा, दूसरा नहीं आएगा शायद. दूसरा नहीं आएगा. कितने लोगों ने क्या क्या आंसर दिया है? 16 आंसर आर देयर. 2 माइनस के माइनस 2 के स्क्वायर 2 के 2 माइनस के माइनस 2 के प्लस के स्क्वायर प्लस 6 प्लस 6 कैसे आया? माइनस 6. ओके, के का वैल्यू, के का वैल्यू 4, k माइनस 4 प्लस 1, ये 4 माइनस 1, k के वैल्यू भी आप बता सकते हो. डिटरमिनेंट ऑफ a माइनस k i इक्वल्स टू 0, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ k, ये आपने बताया. हमारा सिर्फ इक्वेशन फाइंड करने का इरादा था. ओके, डिटरमिनेंट ऑफ a माइनस k i 0, डिटरमिनेंट ऑफ a माइनस k i 0, k का वैल्यू माइनस 4 माइनस 1 प्लस माइनस 1, k अगर माइनस 1 है तो k प्लस 2, ये 3, 6, k अगर 4 है तो 1 माइनस 4 माइनस 3 माइनस 2. ओके, और ये वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है हायर मैथमेटिक्स में, वो आपके जे मेन के सिलेबस का पार्ट है. इसी के की वैल्यू डिटरमिनेंट ऑफ ए माइनस के 0. ओके, सिंपल बात है, बट ये जो के की वैल्यूज है वो उधर जरूरी है. अभी आपको सिर्फ इक्वेशन बनाना था. इट वाज ओनली टू फॉर्म द इक्वेशन, इट वाज ओनली टू फॉर्म द इक्वेशन. हम सिर्फ फाउंडेशन के प्रॉब्लम देख रहे, बेसिक जिसके ऊपर ये सब डिपेंड है. आगे आगे हम जब डायरेक्ट जाएंगे तो डायरेक्ट कुछ नहीं मिलेगा, आंसर तो नहीं मिलेगा, समझ में नहीं आएगा. तो उसके पहले मालूम है व्हाट इज मीन बाय डिटरमिनेंट ऑफ ए माइनस के, कैसे फाइंड किया जाता है. तो किसी भी प्रॉब्लम में आपको अगर डिटरमिनेंट ऑफ ए माइनस के आई फाइंड करना है तो दिस इज अ मेथड ऑफ फाइंडिंग द डिटरमिनेंट ऑफ ए माइनस के आई, एंड दिस गिव्स यू द वैल्यू ऑफ के. इससे आपको वैल्यू ऑफ के मिलेगी. द वैल्यू ऑफ के इज अ रियल नंबर हियर. ओके, आपने के भी फाइंड किया. चलो आगे, डिटरमिनेंट ऑफ ए माइनस के आई इक्वल्स टू 0, के वाज अ रियल नंबर. के इज एनी रियल नंबर, फॉर दैट रीजन इट वाज आस्क्ड फॉर यू टू फाइंड द वैल्यू ऑफ डिटरमिनेंट ऑफ ए माइनस के आई. We have the matrix A, problem on multiplication. Problem on multiplication. Matrix A is equal to, matrix A has the element n 0 0 0 n 0 0 0 n. Matlab the diagonal matrix. Only elements in the diagonal. N n n. Baki sub 0. And matrix B is having the element. It has the element, B is having some different element. B is having some different element. Say A, B, C.
y, z, p, q, r. This is a matrix B. Then it is asked, AB equals to, matrix AB equals to, the multiplication of two matrices will be, the first matrix is a diagonal matrix, and second matrix is a square matrix of same order. Then first option is A, first is A plus B, second is B, third is B raised to N, next is N into B. AB equals to BA बताया, ठीक है, चलो AB निकालो या BA निकालो, AB BA तो इक्वल है, but which is equals to the matrix, option B. पहला a प्लस बी है, दूसरा b है, तीसरा b रेस टू n है, ऑप्शन d है n इंटू b. फिर से चेक करो, ऑप्शन गलत भी हो सकते हैं, आपको बताना है. क्या आंसर है? ऑप्शन बी है, ऑप्शन डी है, दो आंसर आ रहे हैं बार बार. चलो हम ए बी कैलकुलेट करेंगे और अब आंसर जवाब देंगे. तो ए इंटू बी, अब उन्हें कैलकुलेट द मैट्रिक्स ए इंटू बी, ए बी या बी ए, n 0 0 0 0 n, matrix B was a b c x y z p q r, multiply karo, yes sahi answer hai. So n is pehla row pehle column ko multiply karega, n into a, n a, बाकी सब जीरो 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 दोनों को. अब n into b, n b, बाकी सब जीरो n b, और n into c, n c, बाकी सब जीरो. तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम के तीन एंट्री, अभी सेकंड रो सेकंड कॉलम, सेकंड रो जीरो n जीरो, जीरो into a जीरो, n into x, n x, बाकी सब जीरो. सिमिलरली एन वाई, बाकी सब जीरो, एन जेड, बाकी सब जीरो. सिमिलरली ये जीरो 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 जीरो, एन पी, एन क्यू, एन आर. तो इट इज सेम एज टेक एन कॉमन, एन इंटू मैट्रिक्स बी, एन इंटू मैट्रिक्स बी. सो इट इज ऑप्शन डी. ब्लाइंड फेथ नहीं चाहिए, सॉल्व करके देखना चाहिए. एन कॉमन लिया, एन इंटू बी आया मैट्रिक्स एन बी. नेक्स्ट क्वेश्चन सिमिलर टू दिस, हियर ए बी एंड बी आर इक्वल, कीप इन माइंड एज एन इंटू बी इक्वल टू बी इंटू एन होता है, नंबर है ये, तो इट मस्ट बी बी इंटू मैट्रिक्स है. तो ए बी एंड बी आर इक्वल मैट्रिक्स है.
Now, one of the problem, it may be repetition, but let me write this problem. A has a element 1A, 0, 1. 1A. Let me write it is X. 1X, 0X. Then A raised to N. N is an integer. N is a positive integer, natural number. The option is A. 1NX 0 1 final option. A raised to n matlab a square a cube. आपको a square में पता लगना चाहिए आंसर क्या होगा. B. B will be 1 n square x 0 1. Option C will be 1 x n nx both are 0. ये इसकी possibility नहीं है but दिया है D x n nx 0 n मतलब n into a. Option D check करो a raised to n. पहले a square निकालो. फिर एक a cube तक जाओ और उसमें आपको आंसर मिल जाएगा. A और D में टाइप कर लो. A और D में कौन सा होगा और B और C में कुछ. कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं. पहले क्वेश्चन लिखते जाइए. ठीक है तो चेक करेंगे वेदर ऑप्शन ए और डी. ए रेस टू एन 1x 0 1 ए स्क्वायर विल बी 1x 0 1 1x 0 1 इनटू 1x 0 1 1x 0 1 2 के लिए पहले निकालेंगे. n इक्वल्स टू 2 के लिए निकालो. n इक्वल्स टू 2 तो n इक्वल्स टू 2 के लिए आपका ये सॉल्यूशन आएगा मल्टीप्लिकेशन. पहला रो 1 इंटू 1 x इंटू 0 1 मतलब इसमें मल्टीप्लिकेशन में 1 आया है स्क्वायर में. तो ये n इक्वल्स टू 2 इधर पुट किया तो d ऑप्शन नहीं आएगा. तो d ऑप्शन गया आपका. हाँ यस. अभी पहला रो दूसरा कॉलम 1 इंटू x x x इंटू 1 1 तो 2x. तो n इक्वल्स टू 2 पुट किया तो इधर 2x आएगा इधर भी 2x आएगा इधर 4x आएगा. तो ये गया बट ये पहले से गया है. तो ये a और c में अभी कंपटीशन चल रहा है 2x. अब 0 इंटू 1 0 और 1 इंटू 0 0 ये 0 आया है तो 0 आएगा. ये दोनों चल रहा है अभी साथ में. अभी लास्ट एंट्री n equals to 2 put करके तो 0 into x 0 but 1 into 1 1 तो last entry में ये cancel हुआ था. option A is your answer. सिर्फ n equals to 2 के लिए b c d जो है वो हमारा answer नहीं दे रहे. किसी एक जगह उनका value गलत आ रहा है तो हमें जरूरत नहीं all other values सही हो जाने. तो option A is the possible answer. answer लिखना है.
Next question, depend on the multiplication of matrices. Next, आगे का question भी multiplication of matrices के ऊपर depend है. Yes. कैसे जब हमें दो मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन फाइंड करना है तो हम उसको कैसे सॉल्व करते हैं. हाउ वी सॉल्व इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. अभी को मल्टीप्लिकेशन आता है इधर यू नो दैट हाउ टू फाइंड द मल्टीप्लिकेशन. ओके सो वी हैव द क्वेश्चन ऑन द मल्टीप्लिकेशन ऑफ द मैट्राइसिस. We have the two matrices, say A equals to 1 to X. 1, 2, X. 0, 1, 0. 0, 0, 1. This is matrix A. And matrix B is similar to this matrix. But elements are somewhat different. Some similarities are there. 0, 1, 0. And 0, 0, 1. What is the difference? 2 ke jaga minus 2 or x ke jaga y hai. Bas itna difference hai. Baaki sab similarity hai. Agar ye AB ko find kiya humne. AB is equals to I3. I3 ka matlab, what is meant by I3? I3 ka matlab, koi batayega mujhe, I3 ka matlab what? What is the meaning of I3? I3 का पहला रो कोई बताएगा मुझे. तो क्वेश्चन है देन व्हाट इज वैल्यू ऑफ x प्लस y. क्वेश्चन है व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x प्लस y. हमारा क्वेश्चन है व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x प्लस y. यस दिस इज आवर क्वेश्चन. व्हाट इज वैल्यू ऑफ x प्लस y. So AB is I3. Yes, very good. 1 0 0 0 1 0 0 0 1. AB is I3. Good. So करना क्या है फिर इसलिए हमें. What you have to do for solving such a type of problem? How will you solve this problem? कैसे सॉल्व करेंगे. ए बी का एक एंट्री आपको निकालना है. वॉट इज ए बी. ए बी विल बी दिस मैट्रिक्स 1 2 x 0 1 0 2 y into 0 1 0 0 0 1. फाइंड द मल्टीप्लीकेशन. और ये भी है I के I से इक्वेट करना है I3 से. जो लोगों को I3 मालूम नहीं उनको पहले ये भी तो निकालने दो. तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, पहला रो पहला कॉलम. 1 into 1 1 2 into 0 0 x into 0 0. तो 1 आएगा. ये तो सबको मालूम है 1 ही आता है. इसका ये भी एलिमेंट 1, ये भी एलिमेंट 1, सभी को मालूम है यही आने वाले. अब याद ये जो एलिमेंट है आपको ये पूरा लिख करने की जरूरत नहीं होती अगर ऑब्जेक्टिव में है. देन व्हाट इज वैल्यू ऑफ x प्लस y. तो पहला रो हुआ, सेकंड रो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम 1 into -2 -2.
2 into 1 plus 2. X into 0, 0. अरे बाप रे, 0. तो ये ऐसे ही 0 आ रहा है. अब फर्स्ट रो लास्ट कॉलम. 1 into y, y. 2 into 0, 0. X into 1, x. तो plus x. तो आपको यही समझ में आया, व्हाट इज वैल्यू ऑफ एक्स प्लस वाई, बता सकते हो? ये आई थ्री के बराबर है, तो व्हाट इज वैल्यू ऑफ एक्स प्लस वाई, बता सकते हो? जरूरी नहीं आगे के एंट्री. जीरो बराबर है, जीरो क्वेश्चन, जीरो जीरो. क्यों? क्योंकि आइडेंटिटी जो आई थ्री है, I3 आपको मालूम चाहिए. I3 क्या होता है, सब लोग ध्यान दो. I3 होता है 100010001. अब देखो इसका थर्ड एंट्री है x प्लस वाई और I3 का एंट्री है 0, तो ये दोनों इक्वल है, तो मतलब ये वैल्यू 0 होनी चाहिए. x प्लस वाई 0 इज योर आंसर. नो नीड टू कैलकुलेट अदर एंट्रीज. लिखो x plus y 0. So you will write x plus y equals to 0. Next, हमारे पास एक मैट्रिक्स है, A is a square matrix. A is a square matrix. Square matrix. Square matrix मतलब उसके number of rows and number of columns same है. और B is a scalar matrix. Scalar matrix of order same as A. A की जैसी ऑर्डर है वैसी B की ऑर्डर है. और B जो है ना, B का हर एक, B का जो एलिमेंट है B I I इज सम नंबर K. मतलब व्हाट? A स्क्वायर मैट्रिक्स है और B इस तरह का मैट्रिक्स है. तो क्वेश्चन पूछा है A B equals to, B A equals to